गाइस देखो, मैं दिल्ली से मदुरई जाने वाली इस गाड़ी से मैं बैठी थी। मेरा 20 कोच है B1 में। मैं अभी चेन्नई एशमपुर में हूँ और यहाँ से मेरा डिब्बा है B1 और मैं उधर जा रही हूँ B1 की तरफ। यहाँ गाड़ी साफ हो रही है। पानी यहाँ से निकाला था।